दे दे, आजा आजा, ले मैं आ गया ना। चल खड़े रहना, वीडियो भी नहीं आ रही। हाँ दे, तोड़ के दे, तोड़ के, वो अंकल बता रहे तोड़ के दे। वो देख खत्म भी हो गई सारी। वो देख छोटा सा, इसको खिलाना था, देख छोटे बच्चे को। इधर तो मुँह कर ले। जो घोड़े का होठ है ना, वो मजबूत, ऊपर वाला जो है, नीचे वाला कमजोर है। अगर नीचे वाले में रस्सी बांधी ना तो कट जाएगा, ऊपर वाले में कुछ बांधे ना वो मजबूत रहता है। अच्छा, काली वाली डर लगती है ना। रस्सी लेके इंटे मार दो खूब से, कितनी भी ताकत से मार दो, कटेगा नहीं, दब जाएगा और थोड़ी देर बाद हो जाएगा। नीचे वाला अगर इंटे मार दें तो कट जाएगा, कट जाएगा। नीचे वाला